प्राइवेट प्रैक्टिस करते हैं डॉक्टर्स, उन पर कितना प्रेशर रहता है इन कंपनियों का कि साहब ये दवाई जो है ये कंपनी ने नहीं निकाली है, बहुत अच्छी दवाई है, एमआर आता है, बहुत अच्छे से बताता है, सब कुछ दिखाता है। एक छोटा सा, माफ कीजिएगा सर, बहुत खुले तौर पर बात कर रहा हूं, एक छोटा सा बढ़िया सा गिफ्ट बॉक्स देता है और चला जाता है, और फिर धीरे धीरे वो दवाएं लिखना शुरू हो जाते हैं। समझ रहा हूं मैं जो रूटीन की प्रक्रिया है सर, मैं उस पर बात कर रहा हूं। मैं माफी चाहूंगा आप लोगों से, लेकिन रियलिटी यही है बाजार की। मैं आप लोगों पर कतई ना आरोप लगा रहा हूं, ना आप लोगों को कटघरे में या ब्रैकेट में खड़ा कर रहा हूं। मैं जो चलन हो रहा है मैं उस पर जिक्र कर रहा हूं, उससे कैसे निकला जाएगा सर? मैं सभी अपने चिकित्सक भाइयों से हाथ जोड़ के निवेदन करता हूं कि कृपया दवा की कंपनियों की बातों में ना आए। वैसे ज़्यादातर मुझे लगता है जो वरिष्ठ चिकित्सक हैं रिस्पॉन्सिबल, वो नहीं आते। और हम कभी भी कोई दवा अगर कोई कंपनी वाला बता के जाता है, उस पर खुद रिसर्च करें, उसमें क्या रिसर्च हुई है, उसके क्या इफेक्ट्स हैं, क्या वो WHO द्वारा या इंडियन अकेडमी ऑफ पीडियाट्रिक्स यानी भारतीय शिशु अकादमी द्वारा प्रिस्क्राइब्ड है, मान्य है, तभी हम उसको प्रिस्क्राइब करें। और कृपया ऐसे नई दवाइयों के बातों में ना आए। कॉन्फ्रेंसेज में हम लोग इस बारे में चर्चा करते हैं, मैं खुद ट्रेनर रहा हूँ इस चीज़ में। तो मेरा यही निवेदन है कि ये सोचें कि हमारा पर्चा मरीज भगवान की लिखी हुई तरह मानता है। नहीं, लेकिन फिर राकेश सर, चूंकि ये सवाल में कई बार हमारे आगे जो भी बाकी वो एक्सपर्ट कई बार बैठे हुए हैं मैं उनसे भी कर चुका हूं, और वही फिर आपसे भी दोहराऊंगा। उस बॉटल के अंदर क्या क्या मिला हुआ है ये चिकित्सक को भी नहीं पता। वो जो 3 चीजें लिखी हैं बस वही पता है कि भाई इसमें ये है, ये है, ये है। आपको भी उतना ही पता है और आम लोग भी जो पढ़ पा रहे हैं मेरे जैसे या दूसरे, उनको भी उतना ही पता है कि भाई ये 3 चीज इसमें मिली हुई है। लेकिन उसके अलावा उसके अंदर क्या है, जब ये चीज एक चिकित्सक को नहीं पता तो आम इंसान को कैसे पता चलेगा? और वो उस दवाई को लेकर अपने बच्चे को खो देगा। तो इसका रिस्पॉन्सिबल जो कोई भी हो, इससे बचा कैसे जा सकता है? देखिए, वैसे मतलब मैं जो प्रैक्टिस कर रहा हूँ उसमें मैं दवाई को जब पढ़ता हूँ तो उसमें कलर कौन सा यूज़ किया गया है, उसमें स्वीटनर कौन सा यूज़ किया गया है, एक्सीपिएंट्स बोलते हैं, एडिशनल जो चीज़ें डालते हैं हम उसको सिरप जैसे फॉर्म में स्टेबलाइज रखने के लिए, नहीं तो वो चल ही नहीं पाएगा, ख़राब हो जाएगा और पीने लायक नहीं रहेगा। तो वैसे तो डिटेल में सब लिखा रहता है, ये कोई एक्सीडेंटल कुछ मतलब इस बारे में मैं, ये तो जांच का विषय है कि उसमें पकड़ा जाए और जो भी इसमें, लेकिन एथिलीन ग्लाइकोल थोड़ी ना मिला दिया जाएगा, दोषी हैं और ये एक्सीडेंट है। डाइएथिलीन ग्लाइकोल थोड़ी ना मिला दिया जाएगा, सवाल ही नहीं उठता। डाइएथिलीन ग्लाइकोल नहीं, डाइएथिलीन ग्लाइकोल मुझे लगता है एक्सीडेंटली या तो वो रिएक्शन से उत्पन्न हुआ होगा या फिर क्यों मतलब मिलाना तो वो घातक है, ये तो बात बिल्कुल ही क्लियर है। उसका कोई लाभ किसी कंपनी को नहीं होगा, मेरी जो समझ में आता है। नहीं, बिक्री बढ़ाने के लिए भी इस तरह के हथकंडे अपनाए जाते हैं। उससे क्या लाभ होगा? डाइएथिलीन ग्लाइकोल से उसकी कंपनी बंद होगी। वो तो पहले भी बंद थी। ये मतलब मेरा मानना ये है कि डॉक्टर्स पे भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, डॉक्टर्स पे भी बहुत बड़ी जिम्मेदारी है। जैसे आपने कहा कि बहुत सारे चिकित्सा कंपनियों के लोग आ जाते हैं और डॉक्टर्स को दिखाते हैं, बताते हैं और कहते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं। तो हम एज अ कम्युनिटी उस चीज़ को थोड़ा ऊपर से देखें, सुने और अब फिर हम एविडेंस देखें, कॉन्फ्रेंसेज अटेंड करें और लगे तो सीनियर से डिस्कस करने के बाद हम खुद क्या हम अपने बच्चे को वो दवा पिला सकते हैं, इस चीज़ पे मनन करने के पश्चात ही उसका उपयोग करें। जी, मैं लौटूंगा सर, आपके पास बहुत सारे सवाल हैं, बहुत सारी जिज्ञासाएं जो आप शांत कर रखे हैं। विजय जी, एक और सवाल आपसे है, जो हमने देखा कि जो दवा है वो जबलपुर आई और जबलपुर से सबसे पहले सिर्फ छिंदवाड़ा में डिस्ट्रीब्यूट हुई। क्या इस तरह की कोई चेन होती है या एक साथ पूरे प्रदेश में डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है किसी भी कंपनी की दवा, या कंपनियां अपना पैर पसारने के लिए एक एक करके जिलों को टारगेट करती है? क्या वही यहां पर भी हुआ? वैसे तो इन जनरल अमूमन जो भी अच्छी स्टैंडर्ड कंपनियां होती हैं वो जब भी कोई दवा अपनी लॉन्च करती हैं तो पूरे देश भर में लॉन्च करती हैं और सभी जगह, सभी स्टेट्स में, सभी डिस्ट्रिक्ट्स में लगभग एक साथ दवा भेजी जाती है। पर मैं आपको बताऊं कि हमारे छत्तीसगढ़ प्रदेश के अंदर, पूरे प्रदेश में ये जो पर्टिकुलर दवाई का ब्रांड है ये यहाँ पे लॉन्च ही नहीं हुआ है और यहाँ पर अवेलेबल है भी नहीं। और एमपी के भी मैंने आपके चैनल के मार्फत से पता चला कि एमपी में भी केवल 1 या 2 जिलों में ही इस दवा की उपलब्धता है। तो ये जरूर ये भी एक जांच का विषय हो सकता है कि एक पर्टिकुलर स्थानों पर ही क्यों ये पहुंची ये दवा। ओमकार सर, क्या ये भी एक डॉक्टर होने के नाते हमें ये देखना होगा कि भाई ये दवा पूरे प्रदेश में है भी या नहीं है? ऐसा तो नहीं कि सिर्फ अभी अपने जिले में आई और हम लिख दें और इससे कोई नुकसान हो जाए। ये भी जांच का विषय है, ये भी होना चाहिए।
देखिए, ये सारी चीज़ें जो दवाई के सप्लाई चेन और डिस्ट्रीब्यूशन से संबंधित है, एक डॉक्टर को, मैं नहीं मानता कि एक डॉक्टर या जो फिजिशियन है उसको ये चीज़ें पता रहेंगी। कि आम तौर पे आप इस चीज़ को, नैरेटिव को समझिए कि जो डॉक्टर लिखता है दवाई, वो ब्रांड, एक सक्सेसफुल, एक भरोसेमंद ब्रांड को लेकर लिखता है। और जब हम भरोसेमंद ब्रांड को लेकर दवाई लिखते हैं, तब आप ही लोग बोलते हैं सर जेनरिक दवाई क्यों नहीं लिखते हैं। ठीक है, अब आपको समझ में आया जेनरिक और ब्रांडेड का अंतर। जेनरिक दवाइयाँ और ब्रांडेड के अंतर में इसीलिए होता है कि डॉक्टर अपने भरोसे के हिसाब से लिखता है, और आप उसको, एक जेनरिक का नैरेटिव जब चलता है तब इस तमाम की दुर्घटनाएं होती हैं। तो इसीलिए जो भी आपका भरोसा होता है, जिसे भी क्लिनिशियन का, फिजिशियन का, कि इस दवाई को मैं लिख रहा हूँ और ये दवाई मेरी भरोसे की दवाई है, उस दवाई से उसको ये लगभग भरोसा होता है कि इस दवाई से कोई एडवर्स इफेक्ट नहीं होगा। और जब आप जेनरिक पे चीज़ों पे इस प्रकार से जाएंगे तो निश्चित रूप से ऐसी दुर्घटनाएं होंगी कि अचानक से कोई दवाई को आए हुए 4 दिन नहीं हुआ और आपने इसका मतलब ये लिख दिया, ये मरीज नहीं ने हो ले गया लिया ना कि जो कि चीज़ नई ये दवाई नहीं मिल हो रही। गया ना कि हम जेनरिक दवा की डिमांड बंद कर दें। हम अगर जेनरिक दवाओं में भी अगर कुछ अच्छा होगा, कोई अच्छा ब्रांड होगा, तो हम वो लिख देंगे, हम उस पर आएंगे। खैर, मैं लौटूंगा आपके पास, लेकिन मेरे साथ मुकेश तोमर जी लगातार बने हुए हैं। मुकेश जी, फिर वही सवाल कि जो लीवर की परेशानी है, वो क्या अचानक से इस तरह की दवाइयां लेने से बढ़ जाएगी? और क्या सिर्फ बच्चों पर ही इसका इफेक्ट होगा? अगर मान लीजिए वही कफ सिरप कोई आम इंसान ले लेता, हम जैसा ले लेता, तो क्या उस पर भी यही होता? देखिए, डॉक्टर जो है वो भगवान का दूसरा रूप माना जाता है, और डॉक्टर हमेशा अपने पेशेंट को ठीक होते हुए देखना चाहता है। अब ये जो मैटर है, इसमें जो किडनी फेल या लीवर में जो आप बता रहे हैं, ये साइड इफ़ेक्ट हो सकता है दवाई का, लेकिन ज़्यादातर केसों में जो डॉक्टर हमेशा मरीज के हित में ही काम करता है। नहीं, मैं बिल्कुल मानता हूं, मैं आपकी इस बात से 100% सहमत हूं, और हमेशा हम ये कहते भी हैं कि धरती के भगवान आप लोग हैं। लेकिन फिर वही सवाल राकेश सर ये खड़ा होता है कि अगर हम दवा लिख रहे हैं तो हमें देखना होगा ना कि क्या वो दवा ऐसा तो नहीं कि सिर्फ टारगेटेड हमारे ही जिले में मिल रही हो, देश और प्रदेश में कहीं लॉन्च ही ना हुई हो, तो वो भी तो हमारा ही काम होगा कि हम उसे देखें और तब जाकर उसे अपने मरीज को दें। ये महत्वपूर्ण है, मैं इस बात से सहमत हूँ। ऐसा क्यों होना चाहिए कि मतलब जब मैं फिर वही बोल रहा हूँ कि अगर कोई, इसका मतलब यह है कि वो पूरे देश में अगर चल रही होती, कुछ समय से चल रही होती, तो उनको भी थोड़ा सा तजुर्बा मिलता डॉक्टर्स को। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिसको हमें मनन करना चाहिए जिस चीज़ के ऊपर। और हमें अपनी प्रैक्टिस में, मैं सभी को बोलता हूँ कि हमें प्रैक्टिस में गंभीर रहने की आवश्यकता है। मैं अपने अस्पताल में जब कोई दवा लिखता हूँ, रखता हूँ, तो सबसे पहले मैं खुद खरीद लेता हूँ उस दवा को, कि मैं खुद, क्योंकि अगर मैं वो ले सकता हूँ तो इसका मतलब मैं सेफली उस दवा को अपने मरीज़ों को भी प्रिस्क्राइब कर सकता हूँ। तो खैर, ये मेरा पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि ये, जैसे डॉक्टर तोमर ने अभी कहा कि भगवान का रूप मानते हैं चिकित्सक को, ये सत्य है, और हमें उस गरिमा का ध्यान रखना बेहद आवश्यक हो जाता है।